नमस्ते, दिस इज़ आकांक्षा रोजी एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। हमारे इर्द गिर्द अनेकों द्रव्य पाए जाते हैं जिनमें अनेकों चिकित्सीय गुण होते हैं। इन्हीं चिकित्सीय गुणों और कर्मों के बारे में जिस शास्त्र में वर्णन किया जाता है उसे हम द्रव्य गुण शास्त्र कहते हैं। इस शास्त्र में हर एक द्रव्य की डिटेल स्टडी हमें मिल जाती है। जब हम द्रव्य गुण की बात करते हैं तो द्रव्य गुण के सप्त पदार्थ कहे जाते हैं, जिसमें द्रव्य, रस, गुण, कर्म, वीर, विपाक और प्रभाव आ जाते हैं। तो इस शास्त्र में हम द्रव्य के इन्हीं गुणों के बारे में जानते हैं और हर एक द्रव्य का उसके रस, गुण, कर्म के हिसाब से उत्तरोत्तर कर्म होता है। जैसे कि अगर कोई द्रव्य अपने रस से नहीं काम कर रहा है तो वो अपने गुण से काम करेगा, नहीं तो वो अपने कर्म से काम करेगा, नहीं तो वीर, विपाक, और अंत में जो उस द्रव्य का रस होगा उसके विपरीत काम करता है। तो जब वो अपने विपरीत काम करता है तो उसे हम प्रभाव कहते हैं। तब हम कहते हैं कि वो द्रव्य अपने प्रभाव भेद से कर्म कर रहा है। किसी भी औषध की श्रेष्ठता हम किस प्रकार जान सकते हैं? तो आचार्य वाग्भट ने इसके लिए एक बहुत ही छोटा सा श्लोक बताया है। उन्होंने कहा है कि बहुकल्पम बहुगुणम संपत् योग्यम औषधम, यानी कि एक श्रेष्ठ औषधि वही है जिसकी बहुत प्रकार से कल्पना की जा सके, यानी कि जिससे हम बहुत सारी प्रिपरेशंस बना सकें, उसके अंदर हर प्रकार के गुण विद्यमान हों। जिस औषध की उत्पत्ति और संग्रहण उचित काल और उचित स्थान से किया गया हो, वह सड़ी गली ना हो, अर्थात वह ताज़ा हो, तो ऐसी औषध जो होती है वो श्रेष्ठ होती है। तो आज इस वीडियो में हम वासा के गुण और कर्म के साथ साथ उसकी कल्पना के बारे में भी जानेंगे। तो आज इस वीडियो में हम वासा विलेय बना रहे हैं। मैं आगे और भी वीडियोस अपलोड करूँगी जिसमें हमने वासा ग्रेन्यूल्स बनाए हैं और वासा सिरप बनाया है। तो चलिए शुरू करते हैं। वासा, जिसे हम बाकस या अड़ूसा के नाम से भी जानते हैं, उसका बोटानिकल नेम अधातोडा वासिका है। ये अकैंथेसी फैमिली को बिलोंग करता है। अगर हम इसके स्वरूप की बात करें तो यह एक क्षुप होता है, यानी कि वासा इज़ अ श्रब। इसकी पत्तियाँ आगे से और पीछे से संकीर्ण होती हैं और ये गोलाकार होती हैं या भाला के आकार की होती हैं या अंडाकार होती हैं। इसके पुष्प सफ़ेद रंग के होते हैं और ये वसंत ऋतु में ज़्यादातर हमें मिल जाते हैं। इसीलिए वसंत ऋतु में अगर हम इस ड्रग का संग्रहण करके इससे कोई भी कल्पना बनाते हैं तो वह ज़्यादा अच्छा होता है। वासा के पत्तों का अगर हम एक माइक्रोस्कोपिक व्यू लेंगे तो उसमें मधुमक्खी के छत्ते जैसा एक स्ट्रक्चर हमें दिखेगा, जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं। अब वासा के रसगुण आदि के बारे में जानते हैं। तो यह रस में तिक्त और कषाय होता है, गुण में रूक्ष और लघु होता है, वीर्य में शीत होता है और विपाक में कटु होता है। इसके कर्म कुछ इस प्रकार से हैं कि ये कफ पित्त नाशक होता है। वासा हृदय होने के साथ साथ कासग्न, श्वासहर, वेदना स्थापक, ज्वरघ्न, कुष्ठघ्न, साथ ही रक्त स्तंभक और स्तंभक है। तो इस तरीके से इसका प्रयोग हम रक्त अतिसार, रक्त आर्श, रक्त प्रदर या फिर रक्तस्खीवन, क्रॉनिक कफ, ट्यूबरकुलोसिस ऐसी बीमारी के लिए यूज़ कर सकते हैं। साथ ही रूमेटॉइड आर्थराइटिस, श्वास नलिकाओं का लगातार फूलना जैसे कि अस्थमा, ज्वर और धातु क्षय में इसका प्रयोग हम कर सकते हैं। वासा का मूल, पत्र और पुष्प ही प्रयोग किया जाता है। इसमें एक तिक्त क्षाराब जिसे वेसिकिन कहा जाता है और अडाटोडिक एसिड पाया जाता है। बात करें अगर कल्पनाओं की तो इससे हम वासा अरिष्ट बना सकते हैं, वासा विलेह, वासा पानक, वासा चंदन आदि तैल और साथ ही वासा सिरप, वासा ग्रेन्यूल्स। वासा अविलेय को बनाने के लिए शास्त्र में बताए गए रेशियो के हिसाब से ही हमने द्रव्यों को एकत्रित किया और वासा अविलेय बनाया। वैसे तो पत्र, मूल और पुष्प के संग्रहण के लिए जो सबसे बढ़िया समय होता है वो है वसंत ऋतु, पर क्योंकि हम शरद ऋतु में इसका संग्रहण कर रहे हैं इसलिए हमें पुष्प नहीं मिल पाए। पर हमने वासा का संग्रहण वहाँ से किया जो स्थान यानी कि जो भूमि बिल्कुल स्वच्छ थी, जहाँ पर उचित मात्रा में पानी आदि इसको मिल रहे थे। ये पत्ते बिल्कुल स्वस्थ थे।
हमने करीब 8 केजी इन पत्तों का संग्रहण किया था। इन पत्तों को अच्छे से माप लेने के बाद हमने इन्हें अलग करना शुरू किया। एक एक करके हमने इन पत्तों को अलग किया। पत्तों को अलग करके एक जगह रख लिया और डंठल को अलग करके एक जगह रख लिया और फिर सबको अच्छे से धो लिया। उन पत्तों को अलग कर दिया गया था जो थोड़े कटे पिटे थे या जिन पे बहुत ज़्यादा मिट्टी लगी थी या और भी कुछ द्रव्य लगे हुए थे। अच्छे से धो लिया हमने इन सबको। अच्छे से धो लेने के बाद हमने इन सबको कट करना शुरू किया। कट करने के बाद जो डंठल थी उसे हमने अच्छे से कूट लिया। डंठलों को छोटा छोटा करके उनको अच्छे से कूट लिया। उनको कूट लेने के बाद एक जगह पत्ती और डंठल एक जगह कर दिए गए। पत्ती और डंठल कटे हुए मिलके पूरा 8 केजी हो रहा था। उसी रेशियो के हिसाब से हमने बनाया है इसे भी। 8, 4 और 1। एक बड़े पात्र में हमने एकत्रित पत्ते और डंठलों को रख के उसमें 64 लीटर पानी डालकर क्वाथ बनाना आरंभ कर दिया और इसे हमने तब तक पकाया जब तक कि क्वाथ 16 लीटर तक नहीं रह गया। क्वाथ को लगातार चलाते रहना चाहिए ताकि नीचे पकड़े ना। बहुत हाई फ्लेम पे नहीं रखना है, मीडियम फ्लेम पे पकाते रहना है और लगातार चलाते रहना है। आप देख सकते हैं भरा हुआ था पात्र और आधा हो गया है। क्वाथ बनने के बाद द्विगुण वस्त्र लेंगे। मॉर्फिन का वस्त्र ले सकते हैं, हमने मॉर्फिन का वस्त्र लिया था। उसको बढ़िया से बांध लेंगे 2 परत करके और उसके बाद सारा स्वरस हम इसमें निकालना शुरू कर देंगे। धीरे धीरे करके निकालेंगे। डंठलों को किनारे रखते जाएंगे क्योंकि मॉर्फिन का जो कपड़ा है उसके फटने का डर रहता है, तो इसलिए आराम से धीरे धीरे हम स्वरस को निकालेंगे। ध्यान रहे कि जब हम स्वरस निकाल रहे हैं तो यह गर्म ही हो, क्योंकि अगर ये ठंडा हो जाएगा तो स्वरस आसानी से निकलेगा नहीं, बहुत दिक्कत हो जाती है। इसलिए गर्म जब रहे तभी हमें इसको छान लेना है अच्छे से। इसके लिए आप किसी भी चीज़ का प्रयोग कर सकते हैं। इसको दबाने के लिए हमने घर में जो पकड़ मिलती है उसका प्रयोग किया था और बहुत ईज़िली स्वरस निकल गया था। और जब थोड़ा ठंडा हो गया तब हमने हाथ से इसको निचोड़ के सारा स्वरस निकाल लिया। स्वरस निकालने के बाद जो कल्क बच रहा था, जैसे कि आप देख रहे हैं, इस कल्क को हमने फिर से निचोड़ा। फिर इसमें से हमने 8 लीटर क्वाथ यानी कि स्वरस ले लिया और उसमें 4 किलो चीनी डाल दी और इसको मीडियम फ्लेम पे पकाना शुरू कर दिया। किनारे किनारे से हल्का हल्का जो झाग जा रहा था उसको हम हटा ले रहे थे हल्के हाथ से। ये चाशनी बनाते वक्त हमें इसकी परीक्षा भी भली प्रकार से कर लेनी है। थोड़ी सी चाशनी एक बूंद लेके हम पानी में गिराएंगे। अगर फैल जा रही है यानी कि अभी चाशनी बनी नहीं है, और अगर डूब जा रही है और उसको हाथ में लेने पर एक छोटी सी वर्ती टाइप में बन जा रही है, तो यानी कि आपका चाशनी जो है वो सिद्ध हो गई है।
और ये वर्ती अगर घुल जा रही है पानी में तो सिद्ध नहीं हुई है, नहीं घुल रही है तो भी हम मानेंगे कि ये चाशनी सिद्ध हो गई है। एक और तरीका है इसकी परीक्षा करने का कि हम इस पे तार चेक कर लेंगे। तो हम इसमें 2 तार आने तक तार चेक करते रहेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें 2 तार हमें दिख रहा है और ये हमारा चाशनी सिद्ध हो चुका है। अब हम इसमें धीरे धीरे करके पिप्पली मिलाते जाएंगे। पिप्पली हमने इसमें 1 केजी मिलाई है। ड्राई अवन में सुखाकर फिर पीस लिया था बारीक बिल्कुल। पलटे से इसलिए धीरे धीरे हम इसको छान रहे हैं ताकि इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो सके ये, और बहुत जल्दी जल्दी चलाएंगे। ध्यान रहे गरम ही रहे तभी हमें मिलाना है इसे, ये प्रक्षेप द्रव्य हैं। जल्दी जल्दी इसको मिला लेंगे अच्छे से। ध्यान रहे किनारे का जो जला हुआ पार्ट है उसे हमें नहीं इसमें मिक्स करना है क्योंकि वो खर पाक हो चुका है और वो हमारे किसी काम का नहीं होता है। 3 प्रकार के पाक होते हैं, मृदु पाक, मध्य पाक और खर पाक, जिसमें से खर पाक हमारे किसी यूज़ का नहीं होता है। अब हम इसमें घृत डालना शुरू करेंगे। उसी रेशियो में हम सब कुछ डाल रहे हैं, 8, 4 और 1 की रेशियो में घृत हम इसमें डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। एक ही डायरेक्शन में मिलाना है, ये ध्यान रहे। डायरेक्शन चेंज नहीं होनी चाहिए कि एक बार इस तरफ से मिला रहे हैं फिर एक बार उस तरफ से मिला रहे हैं। एक ही डायरेक्शन में आप चलाते रहेंगे और जल्दी जल्दी चलाएंगे। घृत हमने 1 केजी डाल रखा है इसमें। घृत स्नेह होने से वात और पित्त इन दोनों का शमन करेगा। जब घृत अच्छी प्रकार से मिल जाएगा तो उसके बाद हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। चेक कर लेंगे कि अब ठंडा हो गया है कि नहीं। अब हम इसमें हनी मिलाना शुरू करेंगे। ध्यान रहे शहद हमें अंत में ही मिलाना है और जब ये ठंडा हो जाए तभी मिलाना है, उसके पहले नहीं मिलाना है। एक ही डायरेक्शन में यहाँ पे भी मिलाते जाना है, हनी डालते जाना है, मिलाते जाना है। शहद हमने इसमें 2 केजी मिलाई है। शहद सबसे अच्छा श्लेष्महर माना जाता है, इसलिए ये कफ को बहुत अच्छे से काटेगा। और ये हमारा अवलेह बनकर तैयार है, वासा अवलेह। और फाइनली हम इसे पैक करके रख रहे हैं। ये आपका 1 साल तक ख़राब नहीं होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें and keep supporting me. And if you haven't subscribed my channel, go now, subscribe it and don't forget to press the bell icon. Thank you so much.